अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं जिस मेडिसिन के बारे में रिव्यू देने जा रहा हूँ वो है सिरप एक्टिफेड डीएम। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में इस सिरप के बारे में बताऊंगा कि इसके यूजेस क्या है, इसकी डोज क्या और इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या क्या हैं। एक्टिफेड डीएम सिरप, इसके जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स हैं उसमें ट्राइप्रोलिडीन HCl, सूडोफेड्रीन HCl और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड इसमें शामिल है। इसके जो यूजेस हैं उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। इसके डोज और साइड इफ़ेक्ट्स वीडियो के आखिर में बताऊँगा। वीडियो पूरी लाजमी देखें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। इस सिरप के जो मेन यूजेस हैं इसके ऊपर जैसे मेंशन भी है, रिलीफ फॉर कंजेशन, नेज़ल कंजेशन, अगर नाक बंद हो रहा है, नाक में एलर्जी है अगर आपको, उसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। कफ़ के लिए, ड्राई कफ़ के लिए, अगर आपको खुश्क खांसी है, चाहे वो किसी भी वजह से है, अगर आपको खुश्क खांसी है उसके लिए आप ये सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं डॉक्टर से। ड्राई कफ़ में और एलर्जीज़ में, एलर्जिक सिम्टम्स होते हैं जिस तरह की स्नीजिंग, अगर छींकें आ रही हैं आपको, अगर रनी नोज, अगर आपका नाक बह रहा है, वाटरी आइज, आंखों से पानी आ रहा है, इचिंग है, अगर आपको खारिश है नाक में या आंखों में, उसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप स्वेलिंग है आंखों में या नाक में या थ्रोट में, गले में स्वेलिंग है, सोजन हो गई है, अगर आपको इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या कोई भी इन्फेक्शन है जिसकी वजह से आपकी आंखों में, नाक में, कान में या गले में स्वेलिंग है, सोजन है, तो उसके लिए भी डॉक्टर इसे रिकमेंड करते हैं। नेज़ल कंजेशन के लिए, अगर नाक का आपका बंद है, चाहे आपको साइनोसाइटिस है, नाक का इन्फेक्शन है या खांसी की वजह से या कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जिसकी वजह से आपको नेज़ल कंजेशन है, नाक आपका बंद है, तो उसमें आप ये सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। ड्राई कफ़ के लिए इंतहाई बेहतरीन सिरप है, डॉक्टर इसे ड्राई कफ़ के लिए रिकमेंड करते हैं। छोटे बच्चे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, 2 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चे, और बड़ों के लिए भी ये इंतहाई बेहतरीन सिरप है। अगर कफ़ है, उन्हें एलर्जीज़ हैं, अगर उन्हें नाक बह रहा है, उन्हें छींकें आ रही हैं, नाक में खारिश है, आँखों से पानी आ रहा है, अगर ऐसी हालत है तो आप ये सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। कफ़ के लिए इंतहाई बेहतरीन सिरप है। मार्केट में इसकी जो प्राइस है इस टाइम 121 रुपये इसकी प्राइस है। ये 90 ml सस्पेंशन है एक्टिफेड डीएम सिरप। कफ़ के लिए इंतहाई बेहतरीन सिरप है। ये ड्राई कफ़ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसकी जो डोज़ है 2 साल से अबव बच्चों के लिए, जिन बच्चों की एज, इसके ऊपर जैसे आप ये देख सकते हैं इसके ऊपर मेंशन भी है, 2 साल से अबव जिन बच्चों की एज है, 2 साल से ज़्यादा है जिनकी एज, वो बच्चे हाफ चम्मच, एक चम्मच 2 साल से 6 साल तक हाफ टीस्पून ले सकते हैं। 6 साल से 12 साल तक एक चम्मच, और 12 साल से ज़्यादा जिनकी एज है वो 1 या 1.5 चम्मच, 2 चम्मच भी सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं, इससे जो आपको साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, एडवर्स इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, इससे ड्राउजीनेस, नींद आ सकती है। इसको अगर आप ड्राइविंग कर रहे हैं तो आप ये सिरप इस्तेमाल ना करें। डिजीनेस हो सकती है, ड्राई माउथ खुश्क हो सकता है, इससे आपका मुंह खुश्क हो सकता है, सर में दर्द हो सकता है, नौजिया वोमिटिंग हो सकती है, उल्टी हो सकती है, मतली हो सकती है इस सिरप से। इसके अलावा स्टमक अपसेट, आपको स्टमक अपसेट इससे हो सकता है। इसके अलावा कॉन्स्टिपेशन हो सकती है, कब्ज़ हो सकती है, डायरिया हो सकता है। ये इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं। इसकी डोज के बारे में भी मैंने आपको बता दिया, इसकी यूजेस भी बता दिए हैं।